हेलो फ्रेंड, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल IT इलेक्ट्रिकल ज्ञान। आज न्यू अप्रेंटिसशिप के बारे में जानकारी लेकर आया हूँ रेलवे की तरफ से। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई, जहाँ पे अप्रेंटिसशिप का नोटिस निकल चुका है, जो अभी बहुत समय बचा हुआ है अप्लाई करने का ऑनलाइन। 24 जून तक लास्ट डेट है अप्लाई करने का। तो इसी के बारे में जानकारी दूंगा, तो वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा। ये आपका रेलवे की तरफ से अप्रेंटिसशिप है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई। और यहाँ पे ITI कैंडिडेट के लिए अप्रेंटिसशिप ये निकला है, जो फ्रेशर है और जो पहले से ITI कर चुके हैं उनके लिए। तो यहाँ पे आप सीट देख सकते हैं कौन कौन सा ट्रेड का है। कारपेंटर है, इलेक्ट्रीशियन है, फिटर है, मशीनिस्ट है, पेंटर है एंड वेल्डर है। तो यहाँ पे आपका टोटल सीट जो है फ्रेशर के लिए 480 है, यानी 480 है आपका। और एक्स ITI जो पहले से ITI कर चुके हैं उनके लिए 510 है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे होगी आप कौन कौन सा ट्रेड का है, कौन कौन सा सीट का है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए जिस ट्रेड के आप हैं। और ये फ्रेंड्स आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन में बता दूँ, आपका 10th प्लस ITI रहना चाहिए। ठीक है, दोनों ट्रेड के लिए। और इसमें आपका एक कंडीशन है कि आपका 50% मार्क रहना ज़रूरी है ओवरऑल। फ्रेंड्स, आपका जो 10th में है तो उसका 50% मार्क रहना ज़रूरी है, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और जो ITI कैंडिडेट के लिए है, ठीक है, जो एक्स ITI है उनके लिए 1 ईयर का ट्रेनिंग रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे जो फ्रेशर है उनके लिए 2 साल का ट्रेनिंग रहेगा अप्रेंटिसशिप के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेशर है और जो पहले से ITI कर चुके हैं उनके लिए। अब मैं बता दूँ इसमें आपको स्टाइपेंड कितना दिया जाएगा। तो यहाँ फ्रेशर के लिए देख सकते हैं, फ्रेशर के लिए 5,700 पर मंथ, फर्स्ट ईयर एंड सेकेंड ईयर 6,500। और जो पहले से ITI कर चुके हैं उनके लिए 5,700 है, दूसरे साल 6,500 है, तीसरे साल 7,350 है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसको मैं बता दूँ आपको अप्लाई ऑनलाइन करना होगा, और अप्लाई करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में आपको मिल जाएगा। आप वहाँ से 24 जून तक 5 बजे तक आप अप्लाई कर पाएंगे। मैं इसमें बता दूँ, इसमें आपको 100 रुपया फ़ीस लग रहा है। फ़ीस के रूप में आपको 100 रुपया का फ़ीस लग रहा है। SC ST वालों को नहीं, OBC जनरल वाले के लिए 100 रुपया लग रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, और ये चीज़ सभी ऑनलाइन होगा, तो आपको ऑनलाइन में ये सभी डॉक्यूमेंट्स ज़रूरत लगे सबको उस पर अपलोड करना होगा। तो वीडियो कैसा लगा होगा फ्रेंड्स, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। एक चीज़ और, जो इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है, जितने भी रेलवे का है सभी जगह अभी आपका मेरिट लिस्ट पे होता है। 10वां और ITI का जोड़ करके मेरिट लिस्ट बनाया जाता है, तो उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। तो वीडियो कैसा लगा होगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों, बाय।